और इधर चेकर की है क्या? हाँ चेकर की है ये तो उसका आगे कर दो नीचे का बना दो नीचे चलने का दिक्कत है इसको हटा के ऊपर करना बैठ गया देखिए हो गया तो उठा नहीं पाएगा या तो फिर छेड़ के इधर साइड निकाल दो तो इधर करे और छेड़ सर ठीक है इसको छेड़ के इधर साइड निकाल दो पतले की बंद करो अपनी स्पीड का हाँ बंद कर रहा है और फायर हो रही है देखो है चलो ये सर और बोलो चल रहा है तो दोस्तों आज हम आए थे हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी मेन रोड पे और यहाँ पर हमें चेकर कीलबैक यानी पानी वाला सांप मिला है। और ये सांप विषैला और जहरीला नहीं होता लेकिन काटता बहुत ज़ोर से। तो देख सकते हैं आप, काफ़ी सारे वीडियो हम इसके बारे में आपको बता चुके हैं, बना चुके हैं और हर वीडियो में हम जानकारी देते हैं कि सांप से डरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये सांप अभी बारिश के दिनों में बाहर बारिश बहुत हो रही है तो ऐसे में जो है सांप घरों के अंदर आ जाते हैं पानी से बचने के लिए। तो दोस्तों हम आए थे हाउसिंग बोर्ड और प्रशांत जी हैं, प्रशांत जी घर, जिन्होंने हमें कॉल किया था और इनके घर से ही हमने इस सांप को रेस्क्यू किया है। तो दोस्तों अभी हम इसको जार में करते हैं और वापस अभी हम इसको प्रकृति में मुक्त करेंगे, तो बने रहिए वीडियो में। तो दोस्तों एक बार फिर से आपका नाम बताते हैं। इंग्लिश में चेकर कीलबैक, हिंदी में पानी वाला सांप। नॉन वेनमस है, बिल्कुल भी विषैला नहीं होता और इस सांप से डरने की, घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये बारिश के दिनों में हमारे आसपास दिखते हैं।